घने जंगल के छत्र से सूर्य का प्रकाश मुश्किल से ही प्रवेश कर पाता है। एक हरा धुंधलका जंगल के फर्श को ढोंक लेता है। मोंटू आसानी से एक शाखा से दूसरी शाखा पर झूलता है। हरे रंग के बीच फर की एक चमक, उसकी जीविका की खोज उसे पन्ना भूल भुलैया में और गहराई तक ले जा रही है। मोंटू की निराशा बढ़ती है, क्योंकि उसे पत्तियों और खाली शाखाओं के सिवा कुछ नहीं मिलता, और हर बेकार खोज के साथ उसकी भूख बढ़ती जाती है। उसका छोटा शरीर निराशा से तन जाता है। जंगल के जीवंत रंग उसके खाली पेट का उपहास करते हैं। पेड़ों के बीच एक जोरदार गड़गड़ाहट गूंजती है। यह आवाज मोंटू की बेताब भूख को दर्शाती है। मोंटू रुकता है, उसके कान खड़े हो जाते हैं। भीतर की कुतरने वाली शून्यता से राहत के किसी भी संकेत को ध्यान से सुनता है। थका हुआ मोंटू नदी के किनारे गिर जाता है। उसकी आत्मा उसके सामने की कीचड़ भरी पानी जितनी ही नीची है। शोक में डूबा मोंटू बहती नदी में खाली निगाहों से देखता है। क्षितिज पर आशा की एक किरण दिखाई देती है, एक नाव दृश्य में बहती हुई। एक टोकरी सुनहरे केलों से भरी हुई है, जो मोंटू का ध्यान आकर्षित करती है। उसकी आंखें चमक उठती हैं। मोंटू के भीतर नवीनीकृत आशा की एक चिंगारी झिलमिलाती है। भरण पोषण और भाग्य में बदलाव का वादा उसके चेहरे को रोशन कर देता है। मोंटू फुर्ती से नाव में कूदता है। उसकी आंखें शरारत से चमक रही हैं। वह तेजी से और चुपचाप 2 केले छीन लेता है। नाविक के विचलित होने पर मोंटू तेजी से पेड़ पर चढ़ जाता है। पेय की ऊंची गोद में मोंटू खुशी से केले खाते हुए कहता है, सोच समझकर काम करो और भूख गायब हो जाएगी। जंगल के हृदय में मोंटू अब नए आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़ रहा है। वह समझता है कि जीवित रहने के लिए केवल ताकत ही नहीं, बल्कि चालाकी भी जरूरी है। हर दिन मोंटू नई रणनीतियां बनाता है, अपनी चतुराई से अपनी जीविका सुरक्षित करता है। प्रत्येक सफल शिकार के साथ उसे उपलब्धि की भावना से भर जाता है। मोंटू पर खुशी की लहर छा जाती है, जो उसकी लचीलापन और अनुकूलन क्षमता का प्रमाण है।